हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ आनंद राजपूत। मेरे पास सिटी 100 बाइक आई थी। उसमें गियर प्रॉब्लम हो रहा था, प्रॉपर गियर पड़ नहीं रहा था। गियर लीवर सॉफ्ट हमने डाला और क्लच प्लेट डाली और बाहर अदर मैकेनिक के पास उसने 4-5 बार काम करवाया। 4-5 मैकेनिक के पास काम करवाया, उसको सही नहीं लगा काम। और 2 दिन सही चलता था, 4 दिन बाद फिर वैसे ही काम होता था। कोई मैकेनिक बोलता था ऐसे चलाओ, वैसे चलाओ, सही चलेगा, ऐसे चलाओ, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। फिर मेरे पास आया, हमने उसको पूरा काम करके दिया अच्छे से। गियर सॉफ्ट लीवर डाल के दिया, गियर सॉफ्ट डाल के दिया और क्लच प्लेट डाला, प्रॉपर अच्छे से डाला। और इसके बाद गाड़ी एक नंबर चल रहा, एकदम स्मूथ चल रहा, प्रॉपर गियर पड़ रहा। कोई भी गियर डालो, 1 2 3 4 चारों गियर पड़ रहे हैं। भाई मेरे दोस्त सिटी 100 बाइक का जो काम किया था हमने, चलो आप वीडियो देखते हैं कैसे काम किया था। वीडियो कैसा लगा कैसे नहीं, आप लोग लाइक और कमेंट करके बताना। वही सितारा बन चमकता है आसमानों में, रुक मत झुक मत डट जा मैदान में, संघर्ष ही तो लिखता है किस्मत इंसान में। हौसला रख जित पे अड़ा है, हर दर्द के बाद मिलेगा तुझे सवेरा नया। खुद पर भरोसा रख, तू भी कामयाब होगा। जो आज तुझे रोका कल वही सलाम करेगा। खुद पर भरोसा रख, हार को ना अपना, हर मोड़ पे मिलेगा नया एक तराने। कहते थे लोग तुझसे ना हो पाएगा, तेरा सपना बस एक छुलावा कहलाएगा। पर तू बढ़ता गया, गिर के भी संभला, अब दुनिया तेरा नाम लेने को चला। ये जो दर्द है बस आज की बात है, कल तेरा सूरज उगेगा, नई शुरुआत है। मत गिर मत हार, चलते रहे, मंजिल तेरा इंतजार कर रही है। जो कहते थे तू कुछ नहीं कर सकता, उनको अपनी उड़ान दिखा। जो हंसते थे तेरे सपनों पे, उनको अपन पहचान दिखा। से निकला हूँ पत्थर सा ढल जाऊंगा, जलते सूरज के नीचे मैं आग सा जल जाऊंगा। जो रास्ते रोके खड़े हैं उनको भी मोड़ दूंगा। मेहनत मेरी हथियार है, तकदीर मैं खुद लिखूंगा। मैं रुकूंगा नहीं, मैं झुकूंगा नहीं, हर मुश्किल को चीर कर आगे बढ़ूंगा। मेहनत के नाम नामी होशिम करूंगा, खुद अपनी किस्मत का मालिक बनूंगा। जो थके हो रुके मैं चलता ही जाऊंगा, हर मोड़ पर हर चोट पर मैं खुद को आजमाऊंगा। धूप में पककर जो सोना बने, मैं भी उसी राह पर जाऊंगा। किस्मत की लकीरें हाथों में नहीं है, पसीने की बूंदों में बस
दौर मेरा, मैं अपनी पहचान खुद बनाऊंगा। बाकी है उड़ान मेरी, गिरा हूँ टूटा हूँ, हारा नहीं, अभी बाकी है उड़ान मेरी। अंधेरों ने रोका, तूफानों ने ठोका, पर जली रहती है जान मेरे। तो हार के भी जीत पाऊंगा मैं, हर मुश्किल को सीने से बीचूंगा मैं। चाहे बंद हो सारी नई मंजिलें, खुद की चूंगा मैं। लहू में तपश, दिल में जुनून, हर जग मेरा है मेरी पहचान। चट्टानों से टकरा कर देखो, बन जाएगी ये मेरी उड़ान। अगर आग बरसेगी मुझ पर तो शोले बन मैं जल जाऊं। कभी ना झुकूं, कभी ना रुकूं, अपनी तकदीर बदल जाऊं। अब ना कोई डर बाकी है, हर मुश्किल भी साकी है। आखिरी सांस तक लड़ूंगा मैं, क्योंकि अभी बाकी है उड़ान मेरी। हर कदम पे हो के ये दुनिया के बहाने, जो भी कर लूं वो गलत ही लगे। लोगों की नजर में क्यों हर हक बचे। बोलते हैं ज्यादा, समझते हैं कम, सपनों की दुनिया को करते हैं दम। फिर भी मैं चलूं, रुकना नहीं, तानों के साए में झुकना नहीं। लोगों के ताने जैसे कांटों के फसाने, मैं फिर भी चलूं ना कभी हार मानूं। लोगों के ताने जैसे कांटों के फसाने, मैं फिर भी चलूं ना कभी हार मानूं। कभी हंसी पे ताने, कभी रोने पे ताने, जो भी कहूँ बन जाए अफसाने। खुद की राहों को खुद ही बनाऊं, बिन सुने दुनिया आगे बढ़ जाऊं। तेरी सोच तेरा डर, मेरा हौसला मेरा सफर, अब न रोक पाएगी कोई दीवार। तानों की दुनिया को दूं मैं कर रहा हूँ, अपनी कहानी खुद लिखते रहो। लोगों के ताने जैसे कांटों के फसाने, मैं फिर भी चलूं ना कभी हार मानूं। लोगों के ताने जैसे कांटों के फसाने, मैं फिर भी चलूं ना कभी हार मानूं। लोगों के ताने अब मेरे नहीं, सपनों की दुनिया अब दूर नहीं। जो कहे कहने दो, बढ़ते रहो,
अपनी कहानी खुद लिखते रहो। अब की बार जीत मेरी होगी। गिरा था, टूटा था, खोया सा था, हर रास्ता जैसे बंद पड़ा था। लोगों ने कहा तू हार गया, पर मैंने कहा अब खेल नया। जो जलते हैं वही रोशनी लाते हैं, जो सहते हैं वही फौलाद बन जाते हैं। हर ठोकर ने मुझको सिखाया, अब हार से डरना नहीं आया। अब की बार जीत मेरी होगी, हिम्मत की हर